भिखारी, रोटी खाएगा? चाप से इसको खा ले। भिखारी कहता, अरे दीदी, रोटी पर तो मिट्टी लगा हुआ है, फिर मैं कैसे खाऊं? लड़की कहती, तुझे मैं रोटी दे दिया, वही बहुत बड़ी बात है। और फिर वहाँ से चली जाती है। कुछ देर बाद अपने पति से रोटी मांगती है, तब इसका पति इसके मुंह पर रोटी फेंक देता है। लड़की कहती है, क्या बदतमीजी है? लड़का कहता, ये तुम्हें बदतमीजी लग रही है, और तुम जो भिखारी के साथ की उसका क्या? अब आगे जो हुआ देखने से पहले माँ लक्ष्मी के नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर देना, जिससे तुम्हारी माँ लक्ष्मी हर मनोकामना को पूरी करे। तब औरत अपने पति से माफी मांगती है।